दिल्ली दौरे पर यूपी बीजेपी अध्यक्ष पंकज चौधरी, राष्ट्रीय अध्यक्ष नितिन नवीन से की मुलाकात। गृह मंत्री अमित शाह से भी कई मुद्दों पर बात। यूपी के सभी जिलों की पंचायतों में डिजिटल लाइब्रेरी खोलेगी सरकार। नौजवान गांव में कर सकेंगे सिविल सर्विसेज की तैयारी, सहायक अधिकारी करेंगे देखरेख। नोएडा में धर्म छिपाकर मोबाइल लूट की वारदातों का खुलासा, 4 शातिर बदमाश गिरफ्तार, 2 करोड़ के एप्पल प्रोडक्ट्स बरामद। कफ सिरप सिंडिकेट मामले में एक्शन जारी, सोनभद्र से 10,000 का इनामी बदमाश सत्यम कुमार गिरफ्तार, फर्जी फर्मों और ट्रांजैक्शन के जरिए किए फर्जीवाड़े का खुलासा। और हापुड़ में खाद्य विभाग की बड़ी कार्रवाई, केमिकल से रंगा 2000 किलो से ज्यादा का भुना चना सीज, नवीन मंडी समिति में छापेमारी जारी। आपके मोबाइल पर तुरंत आएगी ब्रेकिंग न्यूज, स्क्रीन पर सबसे पहले दिखेगी बड़ी खबर, देश दुनिया की हर खबर एक जगह। अब आपके मोबाइल पर तुरंत फटाफट इंस्टॉल कीजिए न्यूज नेशन ऐप और रखिए खुद को अपडेट।